एक ट्रांसमीटर होगा और एक इसमें रिसीवर होगा। तो मैं चेक करके बताता हूँ। वैसे ये रोड ऑस्ट्रेलियन कंपनी है। क्लिप अच्छा है। इन दोनों के ऊपर साइड में रखते हैं। ये एक केबल है टाइप सी टू टाइप सी कनेक्टर आईफोन या एंड्रॉयड्स के लिए। ये है एक टाइप सी टू आईफोन पुरानी सीरीज़ के कनेक्टर के हिसाब से है। आई गेस ये चिपक गया है इस पर ग्लू के साथ में, या निकालना पड़ेगा बाद में। बहुत ही सॉफ्ट फर। एक कनेक्टर ये है जो कैमरा गोप्रो के लिए है, शायद गोप्रो में लगता होगा 3.5 mm। एक ये थोड़ा मोटे पिन वाला है रोड का। क्वालिटी बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी है। ये एक बुकलेट है सारी डिटेल्स के साथ में, और ये एक क्यूट सा पाउच। फैब्रिक क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब इसके साउंड की आवाज़ मैं आपको थोड़ी देर में सुनाता हूँ। मैं कनेक्ट करके फिर आपको ऑडियो क्वालिटी बताता हूँ इसकी। हाँ, तो ये है ट्रांसमीटर इसका। ये स्टिकर लगा हुआ था वो हटा दिया। अभी सेम ऐसा ये है हमारा रिसीवर। यहाँ आपको RX लिखा हुआ मिल जाएगा, जैसे उल्टा है यहाँ RX लिखा हुआ मिल जाएगा वायरलेस में। मैं इसको ऑन और कनेक्ट करके दिखाता हूँ। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग क्वालिटी है। यहाँ ये पावर और लिंक कनेक्शन, ये माइक के लिए स्पेस, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी है। यहाँ से ऑन होता है और सेम इसके साथ RX ऑन करने के लिए। चलो पहले हम इन दोनों को स्विच ऑन करते हैं। अब फिर दबा करना पड़ेगा इसको। पता कैसे चलेगा ऑन होगा ना। अच्छा, यहाँ से
आई ट्राई टू स्टार्ट दिस बट बैटरी डाउन थी, सो अभी बैटरी ऑन होने के बाद मैंने इसको कनेक्ट किया है, बट अगेन इट इज़ नॉट वर्किंग बिकॉज इसको फॉर्मवेयर अपडेट करना पहले से बहुत ज़रूरी है। एक ये है इसका रिसीवर और यहाँ पे ये इसका ट्रांसमीटर। अभी फ़िलहाल दोनों को मैंने, अगर आप देखें तो दोनों को मैंने कनेक्ट कर रखा है चार्जिंग से, और प्लस ये यहाँ पे कनेक्टेड भी आपस में। तो अभी इनकी वेबसाइट है, लेने के ठीक बाद आपको इस वेबसाइट पे आना, रोड और वायरलेस फॉर्म को अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट करके फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तो ये जस्ट सिर्फ चार्ज करने पे अगर आप देखोगे तो इस तरह से लाइट ब्लिंक होती है। यहाँ पे मैंने इस रिसीवर को लगा रखा है, इलेक्ट्रिक सॉकेट में मैंने फिर उसको चार्ज पे लगा रखा है, रिसीवर को, रिसीवर ट्रांसमीटर को। तो एक बार ये चार्ज हो जाए, बिकॉज अभी मैंने देखा कि इसे अपडेट करने के लिए जो एप्लीकेशन चाहिए होती है वो है रोड की सेंट्रल ना। अगर अभी आप देखोगे तो यहाँ पर रेड भी दिखा रहा है, अपडेट मांगा है, ज़रूरी है, प्लस यहाँ दिखा रहा है फॉर्मवेयर अवेलेबल अपडेट्स बट बैटरी इज़ 15% से भी लेस। सो अगर बैटरी ओके हो जाएगी उसकी बात करेंगे। तो अभी बैटरी चार्ज करने के लिए लगा रखी है, एक बार चार्ज हो जाए उसके बाद फिर इसे अपडेट करते हैं, फिर आपको मैं ऑडियो क्वालिटी में जो डिफरेंस आया है वो मैं बताता हूँ। ट्रांसमीटर ऑलमोस्ट चार्ज हो चुका था, तो इसको अपडेट अभी कर लिया है, और जो ये रिसीवर है ये अभी भी चार्ज लगा हुआ ही है, बट यहाँ पे अपडेट ऑप्शन शो कर रहा है। सो लेट्स ट्राई टू अपडेट दिस एज वेल। यस, आई हैव माय डिवाइस रेडी। अभी ये अपडेट होना शुरू हो जाएगा। सो बेसिकली फर्स्ट जो ऑप्शन सॉफ्टवेयर था 1.1.0 फॉर्मवेयर था, 1.4.7 आ चुका है। सो अपडेट करना ज़रूरी है। जब भी आप रोड का माइक लें पहले इसको चार्ज करें, और फिर ये लैपटॉप से ही होगा, या तो विंडोज़ से या मैक से। मेरे पास मैक है तो मैं मैक से करूँगा। ये हो गया अपडेट। सेलेक्ट डिवाइस टू गेट स्टार्टेड। सी अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखा रहा है बैटरी कितनी है। नाउ ये एक सॉफ्टवेयर है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। सी यहाँ कितने सारे ऑप्शन हैं सेटिंग्स में, पेयर, अनपेयर, मी माइक चाहिए नहीं चाहिए, गेन असिस्ट भी है, इसमें लेवल्स भी है, एलईडी की ब्राइटनेस कितनी चाहिए आपको, अपडेट करने के बाद मैंने एक बार जस्ट चेक किया कि मुझे इनको डायग्नोसिस करना है कि अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। तो यहाँ एक एक करके कनेक्ट करके मैं क्रॉस चेक कर रहा हूँ। अच्छा, कर दिया कनेक्ट 1 RS और TSN कर दिया। अभी यहाँ पे बताता है बिगिन, अब इसको बिगिन करो। ये फॉर्मवेयर चेक करेगा, बाकी चीज़ें चेक करेगा, मेमोरी सेटिंग्स चेक कर रहा है, प्रेस एंड रिलीज। सो सब कुछ ओके चल रहा है, ग्रीन आगे मतलब सब ओके है। अगर नहीं होता तो फिर कॉन्टैक्ट सपोर्ट क्लोज। सो ये एक तरीका है जिससे आप अपना माइक चेक कर सकते हैं। बाकी ऑडियो कनेक्ट करके तो हम चेक करेंगे दोबारा। अभी फ़िलहाल माइक ऑफ है और जो मेरी आवाज़ आप सुन रहे हैं वो फ़ैन ऑन है अभी इस कंडीशन में, और आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं फ़ोन के माइक से। फ़ोन के माइक से मतलब आईफोन 15 के माइक से। अब मैं स्विच करता हूँ इस माइक पे। अभी आप देख रहे हैं बंद है, मैं इसको ऑन कर लेता हूँ आपके सामने। ये अगर आप देखें तो डबल ग्रीन लाइट आ गया, मतलब ये कनेक्ट हो चुका है। और अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं मेरी,
बिना कट के दिखा रहा हूँ। अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो है रोड माइक की, तो आप खुद ही टेस्ट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि साउंड क्वालिटी किसकी बेटर है, कौन सी बेटर है, और अगर ये माइक लेना चाहिए। वैसे इसके काफ़ी सारे वेरिएंट मार्केट में अवेलेबल है, मुझे ये मेरे पर्पज़ के लिए काफ़ी अच्छा और इकोनॉमिकल ऑप्शन लगा। बाकी आप दूसरे ऑप्शन भी देख सकते हैं।